आज हम लेकर आए हैं मोहित नाम पर बेहतरीन लव शायरी। तो चलिए शुरू करते हैं। खुदा से बस आपकी खुशी मांगते हैं, दुआओं में आपकी हंसी मांगते हैं। सोचते हैं आपसे क्या मांगे, चलो आपसे उम्र भर की मोहब्बत मांगते हैं। न चांद की चाहत न तारों की फरमाइश, हर पल तू मेरे साथ, बस यही है मेरी ख्वाहिश।